Oh no! गड्ढगड़ा की तरह खांसी है, जाके दवाई लिया। तेरा गड्ढगड़ा खांसी हो रही है, जाके दवाई लिया डॉक्टर रेस रे डॉक्टर। ये ले आ भाई दवाई ले आ फिर ले जाओ मैं दवाई। गुड्डू हाँ सुरेश रेणा डॉक्टर बन गयो। हाँ तो जाके दवाई लिया। मेरा कद डॉक्टर बन गया वेरी गुड। सुरेश जी राम राम। ओए डॉक्टर सुरेश रैना बोल। हाँ हाँ रेना साहब बुखार की गोली दो या करो। हाँ बैठो बैठो। बुखार हो रही है तो और की बुखार चढ़ना डॉक्टर साहब से गोली दो तो लो सुबह शाम है। सुबह शाम लेनी है जी। हाँ तो ये मुकाटे क्या है डॉक्टर साहब? अड्डे क्या की है? मैं ही मसलू मैं क्या अलग से लाऊंगा क्या? यार डॉक्टर साहब आप तो मैं लेडी है रोई तो बुखार उतरे ही कोनी। वो चौकी दो दवाई बुखार उतरा कोनी है वो। तब तो खिला के खिला जा। तो डॉक्टर साहब मैं तो ले शुगर आ लेके जाऊं। रो टट्टी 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 लागना को है यो। ओह शिट ओह शिट बुकिंग कराना पड़ेगा। ठीक है तो डॉक्टर साहब आ लेके जाऊं मैं। रो अच्छू समाने की दवाई है जब तो रहेगो। डॉक्टर साहब फासा का भचबड़ी खाता खाता मेरो सिर दुख लाग्यो ऊपर फट लाग्यो मेरो मैं तो पट्टी ले जाऊं। ना भाव मोड़ ले। हां ठीक है। ओ भैया पिसार पैसा लिख लो। और भाई जी डॉक्टर साहब आई नहीं है गे। डॉक्टर साहब तो ऊपर है। ऊपर गए डॉक्टर साहब? अरे ऊपर मतलब छत पर देख खिला रहे है ना कि ये सावड़ बोल रहा तो सावड़ और के बोल रहा तो क्या बात हुई? डॉक्टर साहब ये तो गंडगड़ा खांसी हो रही है। गंडगड़ा खांसी? हाँ। Oh no! कोई गोली गाली है तो दे दो यारो। बड़ी गंदी खांसी हो रही है। गोली तने करना पड़ी भर्ती भर्ती सातन तेरे कन कीतो एक टेबल पे चार दवाई मेर रखी। चार दवाई काटो के मेरा नया स्टॉक है। लगाऊं क्या इंजेक्शन है? अरे कठुन है एक्सपायर हो रही दवाई वरना करा ले। अरे तू दवाई लेना है कि मेरे शाल लेना आया है? चलो बे बात छोड़ो डॉक्टर साहब थाने भैया कच्चा तोड़ लिया ये। ओए मतलब क्या है तेरा? मतलब यार कैसे जल्दी कौन बन गया डॉक्टर? तेरा बड़त हो गया कि जल्दी बन गया तो? ना भैया बड़त तो कोनी फिर भी तो आएंगे हैं घरा पड़ी बच्चे की दुआया कर ले ध्यान की। बड़े डॉक्टर सुरेश राणा भगा